एक किसान रोज आलू निकालता था, लेकिन एक दिन उसने कहा, आज इन आलूओं से फ्रेंच फ्राइज नहीं, चिप्स बनाऊंगा। रात को सब आलू उठे और बोले, अबे हमको तलने नहीं देंगे। सुबह किसान उठा तो सारे आलू गायब। खेत में लिखा था, हम बाजार जा रहे हैं, खुद ही बिकेंगे। किसान बोला, पहली बार सब्जी ने खुद की मार्केटिंग कर ली। अगर हंसी आई हो तो आलू नहीं। लाइक बटन जरूर दबाओ भाई। पोटेटोज विद स्पार्कल्स।